साथियों, कई बार लोग कहते हैं कि भाई बीएनआई हम ज्वाइन करें या नहीं करें। मैं कहता हूँ भाई मत करो, आप अपना टाइम खराब कर रहे हो। यू आर गोइंग टू जॉइन एन इंस्टीट्यूशन विदाउट नोइंग अबाउट द इंस्टीट्यूशन, तो आपका टाइम और पैसा दोनों ही खराब होगा। पर आप चाहते हो कि आपका टाइम भी जो है बहुत इफेक्टिव रूप से इन्वेस्ट हो, उसका आउटपुट भी जो है अच्छा हो और आप प्रॉफिट को जो है अर्न कर सकें, देन यू मस्ट नो द बेसिस ऑफ बीएनआई। बीएनआई का बेसिस क्या है? मास्टर कनेक्टर्स। बेसिकली क्या है कि हर आदमी के पास अपने अपने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास 10 कॉन्ट्रैक्ट हैं, आपके पास 20 है, किसी के पास 30 है। पर अगर हम सब जुड़ गए एक शक्ति के रूप में, तो अल्टीमेटली क्या होगा? वी आर गेटिंग मोर एंड मोर कॉन्ट्रैक्ट्स। जो मेरा है वो आपका हो गया और जो आपका है वो मेरा हो गया। एक सीरियल था ना दोस्तों, देखा था अपने बचपन में, कैप्टन प्लेनेट। धरती, अग्नि, वायु, जल, देखा था ना अपने। उससे मिलके बना था कैप्टन प्लेनेट। तो हम सबसे मिलके बनेगा बीएनआई का मास्टर कनेक्टर्स। तो बी द पार्ट ऑफ मास्टर कनेक्टर्स।